देखिए हमारे साथ जो है एक संजय नाम का युवक है जो अभी कुछ देर पहले जो है ई रिक्शा चला के शनि मंदिर से गीता भवन की ओर जा रहा था। जैसे ही इसने गीता भवन चौक जो है पार किया, पता नहीं ना जाने वहाँ पर खड़े हुए एक होम गार्ड के सिपाही को पता नहीं अचानक क्या चक्कर आया, पता नहीं उसको क्या हुआ। उसने जो है मौके पर इसकी गिरबान पकड़ी और इसको इतना मारा और घसीटते हुए ले गया। आइए इनसे रूबरू बात कराते हैं कि क्या वारदात हुई और क्या बातचीत हुई। हाँ जी, क्या नाम है आपका और क्या बात हुई है, बताइए जी। मेरा नाम संजय है सर। मैं रिक्शा लेके आ रहा था वहाँ शनि मंदिर की तरफ से। गीता भवन चौक में मैं रोड क्रॉस कर रहा था। हवलदार का पता नहीं क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है, वो आया डायरेक्ट मेरी रिक्शा की चाबी पकड़ा। पहले मतलब जाम लग रहा था, डायरेक्ट रिक्शा की चाबी पकड़ा, मेरी कॉलर पकड़ के मेरे को उठा दिया, रिक्शा की चाबी अपनी जेब में डाल लिया। उठाने के बाद मुझे ले गया उधर, पहले वहीं मारा 2-3 थापड़। वहाँ से मारने के बाद मैं उसके हाथ पैर जोड़ रहा था कि सर छोड़ दीजिए, मेरा कोई गलती ना है, और फिर गलती है तो बताओ फाइन जिससे आप हम करेंगे, वैसे गरीब आदमी हम आपको क्या कह सकते हैं। तो उसने मेरी बात सर एक भी नहीं सुनी, मेरे को पकड़ कड़ील के ले गया और अंदर लैट्रिन घर में जाके घसीटता हुआ ले गया। घसीटता हुआ क्या, मैं गिरा नहीं हुआ, बिट गया था, मतलब कि घसीटा नहीं हूँ। वहाँ जाके मेरे को टेहुना से दाब रहा था गर्दन पकड़ के, और दोनों हाथ से बजा था। कौन सी जगह पर? ये गीता भवन के आगे जो मंदिर है स्कूल के पास। बाथरूम में? हाँ जी, अंदर ले गया। बाथरूम के अंदर पीटा उसने जाके आपको? जी जी। और जो जिस समय उसने आपको पकड़ा, आपकी उसमें सवारी बैठी थी जी? जी, सवारी भी बैठी थी। तो फिर वो सवारी भाग गई जी उसने पकड़ा आपको? हाँ, वो सवारी भागी जाएंगी, जब रिक्शा वाला नहीं रहेगा तो सवारी तो भागी जाएंगी सर जी। देखिए आप देखिए बिना कसूर के जो है इस रिक्शा वाले को बड़ी बर्बरता से पीटा है उस होम गार्ड ने, जिसका नाम जयदीप बताया गया है। जी सर, अब मेरा कोई कुछ भी कसूर नहीं था सर जी। ठीक, मैं इसकी जांच करवाऊंगा, जांच में जो होगा उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। सर आज गीता भवन चौक पर एक मामला देखने में आया है जिसमें ई रिक्शा चलाने वाले को जो है एक होम गार्ड ने जो है इस तरह मारा है कि आम पब्लिक में भी सर जो है ना रोष पैदा गया है। इसके बारे में आप क्या कहेंगे सर? देखिए ये हमारे संज्ञान में भी ये बात आई है और हम मौके पर भी पहुंचे थे। हम लोग होम गार्ड वाले को वहाँ से बदल दिया है। फिर भी ई रिक्शा वाले ने वहाँ जो है अपना गीता भवन चौकी में एप्लीकेशन दी है और उसके खिलाफ में कार्रवाई की जा रही है। कोई दिक्कत नहीं। ठीक है जी, धन्यवाद। हाँ आ गया। बहुत बुरी तरह खींच रहा है। ये मारा, ये मारा, ये मारे, ये जैसे क्रिमिनल हो। अब उस कैमरे में आ जाएगा।